बोले गोविंद भगवान की। पतली बना पतली पतली दूसरा ला या बहु ना आ रही है यहाँ पे। वसुदेव सुतं देवं कंस चारूढमर्दनम् देवकी परमानन्दमयी श्री कृष्णाय वयं नमः। की राधा त्वमवली भागिनी एदि कौन तपस्या की और तीन लोक कारण टरन सो तेरे अधीन। की भावना बाजारों में यदि मिले न वस्तु मोल और भावना रिझत नहीं सोनट वरनंद किशोर। तो पवन तनय संकट हरन एदि मंगल मूरत रूप और राम लखन सीता सहित सुहृदय वसासुर भूप। बोले गोविंद भगवान की। श्रीमद् भागवत महापुराण की। तो आइए सभी भक्त भगवान की लीला को प्रारंभ करने से प्रथम भगवान के चरण में 2 शब्द रखते हैं, उसके बाद में 10 मई कथा की तरफ आइए। तो थोड़ी देर गौर करते हैं हनुमान जी महाराज के चरणों में वंदना। आइए। अरे कुमार आंजनी के जाए और यहिया सवाल में
अय्या सवारे हे प्रभु भक्त अरदास करते हैं एक दिन पाता मोला के तीरा एक दिन पाता मोला के तीरा जुड़े जा बालू बांदर वीरा आए रावण के लायन वाले अय्या सवारे लीला है हमारी। एक दिन जब जगत जननी मैया सीता की खोज में भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम सीता बताई लक्ष्मण सभी बांदर सेना जब ढूंढ रहे थे पता लगा कि मैया लंका में है तो जब समुद्र पर सभी देवता इकट्ठे हुए हैं तो किसी भी हुए में जब हिम्मत नहीं हुई समुद्र को लांघने की तो हनुमान जी ने जवाब दिया है तो हे प्रभु तुमने समुद्र को लांघा है तुम समान इस पृथ्वी पर कोई वीर नहीं है।
मैया तारा बोले गोविंद